फ्रेंड्स, आज देखिए क्या बनाए हैं। आज बनाए हैं ये टमाटर की चटनी। बस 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 ज़्यादा नहीं। थोड़ा मिक्सा होकर देते हैं। और ये रहा अचार, मूली का अचार मैं लगाई थी। इसका वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि जल्दी जल्दी जाना था हम लोग को मार्केट। उस समय वीडियो नहीं बना पाई मैं। बस लेंगे ना, बस नहीं। इसलिए सुबह सुबह। और ये है दाल चावल का चिल्ला। तो यहाँ पे मैं सुबह सुबह यही आज बनाई हूँ। तो आज इनको देते हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। चलिए करते हैं प्लेटिंग। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में, और खाने में तो मज़ा आ जाएगा, है ना। तो ये देखिए इनका ब्रेकफास्ट, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट और करते हैं। चलो मिलते हैं, बाय।